हेलो एंड वेलकम बैक टू द चैनल। आज हमारा वीडियो थोड़ा टेक्निकल है क्योंकि इसमें हम आज कुछ टेक्निकल चीज़ों की अनबॉक्सिंग करेंगे और उनको जिसके लिए मंगाया उसमें लगा के देखेंगे। तो मैंने कुछ ये 2-3 प्रोडक्ट्स मंगवाए हैं। क्यों मंगवाया बताता हूँ मैं। उससे पहले ये मेरा पुराना लैपटॉप था जो मैंने कॉलेज में लिया था 2014 में, और मैंने इस लैपटॉप के साथ कर दिया है कांड। तो ये इसका बैक पैनल है, ये इसका वाईफाई कार्ड है, ये इसका वेबकैम है और ये इसकी डिस्प्ले जो कि मोस्ट प्रोबेबली खराब है शायद, लेकिन अगर खराब नहीं है तो मुझे इसको चेक करवाना है कि ये खराब है नहीं। अगर नहीं है तो इसके लिए भी कुछ सोचेंगे हम। और तो मैंने वेबकैम के लिए सोच रखा है क्या करना है। और ये मेरा लैपटॉप, मतलब बाकी इस लैपटॉप में करंट कॉन्फ़िगरेशन है, इसमें 4 GB रैम है, 500 GB हार्ड डिस्क है और प्रोसेसर है i3 4th जनरेशन। तो मैंने इसके लिए कुछ सामान मंगवाया है, देखते हैं क्या क्या मंगवाया है। फिलहाल मैं इस लैपटॉप को साइड में रख देता हूँ और मैंने सबसे पहली चीज़ क्या मंगवाई है ये देखते हैं। इसके अंदर है किंगस्टन की SSD, ये 240 GB SSD है। मैं इन सारे प्रोडक्ट्स की लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको अगर खरीदनी हो तो आप खरीद सकते हो। मुझे उससे थोड़ा भला मिलेगा, मुझ गरीब का भला मिलेगा। ये एक SSD है और किंगस्टन की है 240 GB। As you know, SSD is much faster than hard disk. उसके बाद ये बाद में बोलेंगे, इसमें देखते हैं क्या है। ओके, तो इसमें एक कैडी है। कैडी का मतलब क्या है? गुड क्वेश्चन। मेरे लैपटॉप में एक CD ड्राइव है जो कि अब कोई यूज़ नहीं करता है, ऑल्दो वो यूजेबल होगी, उसको बाद में देखेंगे कैसे यूज़ कर सकते हैं। बट उसकी जगह उसी के शेप का एक होल्डर है जिसमें मैं हार्ड डिस्क लगा सकता हूँ। तो मेरा प्लान ये है कि जो करंट हार्ड डिस्क जहाँ लगी हुई है वहाँ पे मैं इस SSD को लगाऊंगा और उसमें OS इंस्टॉल करूँगा, और जहाँ मेरी CD ड्राइव लगी हुई है उस CD ड्राइव को हटा के मैं उसकी जगह एक कैडी लगाऊंगा जिसमें जो मेरी अभी करंट हार्ड डिस्क है उसको मैं माउंट कर दूंगा। तो मेरे लैपटॉप में 500 GB हार्ड डिस्क के साथ साथ 240 GB SSD दोनों होगी। मेरा OS SSD पे चल रहा होगा तो मेरा सिस्टम फास्ट काम करेगा कंपैरेटिवली, और मेरी स्टोरेज की चीज़ें जो भी होंगी वो मैं उसको उस हार्ड ड्राइव में इंस्टॉल करूँगा जो मैं इस कैडी में लगाऊंगा। तो ये तो कैडी है, ये इसका बिल है, मैं इसके भी लिंक में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब बात करते हैं फाइनल चीज़ की कि आखिर में ये क्या है। इसकी पैकिंग तो बहुत ही खतरनाक है, कहाँ से खोलूं इसको। ओके, तो फाइनल सामान जो है हमारा वो है सैमसंग का रैम। तो मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि इसमें 4 GB रैम ही है, और ये मैंने एक्सटर्नल 8 GB का रैम मंगाया है, तो उसमें टोटल रैम हो जाएगी 12 GB। तो बेसिकली मुझे इस लैपटॉप को अपग्रेड करना है और इसके साथ कुछ एक प्रोजेक्ट है मेरे दिमाग में वो करना है। तो मैं प्रोजेक्ट से पहले इसको अपग्रेड करना चाह रहा था, तो मैंने 3 चीज़ मंगाई है, SSD, रैम और कैडी। कैडी तो एक्सटर्नल चीज़ है, बट अगर आपको किसी लैपटॉप को, पुराने लैपटॉप को फास्ट करना है तो 2 चीज़ आपको कंसिडर करनी होगी। एक तो उसकी रैम 8 GB मिनिमम है आज के टाइम में, मतलब वैसे तो 8 GB में कुछ भी नहीं होता, बट ठीक है, मतलब अगर आप
सिर्फ गेमिंग करते हो तो 8 GB आप ले सकते हो, अगर आप बहुत अच्छे गेम, मतलब बहुत ज़्यादा हैवी गेम्स नहीं खेलते हो तो। बट मतलब 12 से 16 GB तो लोग कंसिडर करते ही आज के डेट में। बट 8 मतलब मिनिमम 8 GB तो होना चाहिए। तो मेरे में 4 है तो मैं सोचा 12 कर लूँ उसको 8 मांग के। और चूंकि ये इंटेल का प्रोसेसर है तो जो उसमें करंट रैम लगा हुआ था वो सैमसंग का ही था, तो मैंने यही कंसिडर करा। प्लस सैमसंग अच्छी कंपनी है। तो ये 1600 मेगाहर्ट्ज का रैम है और ये 8 GB है। और ये दूसरा चीज़ जो आपके लैपटॉप को फास्ट कर सकता है वो है SSD। आपके हार्ड ड्राइव में अगर आपका OS इंस्टॉल्ड है तो उससे बहुत बेटर परफॉर्मेंस होगी अगर आपने उसको SSD में लगाया होगा तो करते हैं सर, खोलते हैं लैपटॉप, देखते हैं। ये बेसिकली CD ड्राइव है जिसको मैं रिप्लेस करने वाला हूँ, बट ये वर्किंग कंडीशन में तो मैं इसको रीयूज करने का सोचूंगा। और तो मैं इस वीडियो में आपको लैपटॉप खोलना तो नहीं सिखाऊंगा, बट हाँ मतलब बैटरी रिमूव कर लिया, सारे स्क्रूज खोल दिए। अब चूंकि ये लैपटॉप पुराना है थोड़ा, तो इसमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो थोड़ी ओल्ड स्टाइल में करनी पड़ती हैं। तो जैसे इसका कीबोर्ड पैनल पहले खोलना पड़ता है, उसके बाद उसको डिटैच करके हटाना पड़ता है। फिर कुछ स्क्रूज यहाँ से खुलेंगे तब बैक पैनल खुलेगा, देखते हैं। तो ये मेरा लैपटॉप है, ये इसमें अभी क्या गिरा मैंने, अच्छा ये इसमें हार्ड डिस्क लगी हुई, इसकी जगह मैं इसमें जो मैं SSD लाया वो लगाऊंगा। बट चूंकि अभी इसमें OS इंस्टॉल्ड है, मुझे पहले ये चेक करना है कि मेरी रैम प्रॉपरली वर्क करेगी कि नहीं, तो पहले मैं सबसे पहले रैम लगाऊंगा। तो दिस बेसिकली एक रैम लगा हुआ है और एक रैम स्लॉट खाली है। तो अगर आपके लैपटॉप में 2 रैम स्लॉट है तो ये आप निकाल कर सकते हो, वरना आपको एक ही को निकाल के दूसरा अपडेट करना पड़ेगा। मेरे में ये रैम स्लॉट खाली है, इसमें मैं जो नई रैम ली है मैंने वो डालूंगी। आप लैपटॉप में रैम कभी उल्टा लगा ही नहीं सकते क्योंकि ये एक सर्टेन गैप बनी होती है जिसके थ्रू ही आपको उसमें इंसर्ट करना होता है। You just have to push. You have to insert up and then push down. Just like that. ये आपका रैम लग गया। उसको वापस ओके। सो मुझे लग रहा है इसकी केबल में बदलानी पड़ेगी क्योंकि ये
खराब हो चुकी है, तब ये पावर ऑन हो रहा है। तो मिलते हैं जब मैं इसको केबल बदला के आऊँगा उसके बाद। तो मैं इसका ये बदला के आ गया, पावर बटन की स्ट्रिप। छोटी चीज की अगर हम बताओ तो हमने इसमें रैम लगाया था, हम देखते हैं हमारा रैम शो हो रहा कि नहीं हो रहा प्रॉपरली। तो मैंने इसमें लगा दिया बिजली केबल और मैंने कर दिया है लैपटॉप ऑन, और लैपटॉप हो गया है ऑन। इंटरेस्टिंग बात यह है कि क्या डिस्प्ले आएगा। एक तो मुझे भी लग रहा है इसका डिस्प्ले डिफॉल्ट डिस्प्ले क्यों नहीं होता है, डिस्प्ले उठा ले रे बाबा, उठा लिया, डिस्प्ले तो आ गया। अब इसमें है उबुंटू, और चूंकि ये हार्ड ड्राइव से लोड होने वाला है तो हम इंतजार करते हैं सदियों का। अब ये तो चलेगा। अब देखते हैं इसकी सेटिंग्स। हमें देखना था कि इसमें मेमोरी 11.6 GB, ये हम सक्सेसफुल हो गए। तो हमारी मेमोरी हो गई अपग्रेड, और इसमें है i3 4th Gen U सीरीज CPU। कैसा लैपटॉप लिया तुमने? ठीक है, तो अब हम करेंगे नेक्स्ट लेवल ऑफ चीज़। सॉरी, इसको करेंगे शट डाउन, इसको करेंगे डिस्कनेक्ट, और अब इसमें हम डालेंगे SSD और कैडी। शुरू। तो लैपटॉप खुल गया, हार्ड डिस्क निकालेंगे और हार्ड डिस्क की जगह SSD डालेंगे। हार्ड डिस्क है, ये हमारी SSD है। इस वेट में कितना डिफरेंस है, डबल द वेट है हार्ड डिस्क SSD का। तो हमें अब खोलना है इस होल्डर को, करना होगा इस पे माउंट। कर दिया माउंट, और अभी हार्ड डिस्क में लगा दी SSD अंदर।
अब इसमें कोई ओएस है नहीं फिलहाल, तो हम इसमें इंस्टॉल करेंगे ओएस। अब बात करते हैं कैडी की। तो ये रहा हमारा कैडी। और कैडी वालों ने अपना स्क्रू ड्राइवर अलग से दिया है। और मुझे कैडी इंस्टॉलेशन कुछ खास आती नहीं, तो देखते हैं कैडी कैसे इंस्टॉल होगी। कैडी ने दिए हैं 4 स्क्रू और ये है हार्ड ड्राइव होगी कैडी पे माउंट। ये हो गया माउंट। अब जो स्क्रू दिए हुए हैं उसे करना होगा टाइट। हार्ड ड्राइव लगा दिया, रैम लगा दी, एसएसडी लगा दिया, हार्ड ड्राइव लगा दी। अब इसको करते हैं पैक। सो फाइनली तीनों चीज़ अपग्रेड करने के बाद मेरी डिस्क कैपेसिटी दिखा रहा है 740 GB, मेमोरी 11.6 GB। तो अब ये लैपटॉप पहले से बहुत ज़्यादा बेटर हो गया है। तो अब इस पर नेक्स्ट प्रोजेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट एज वेल। और थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय।